हेलो फ्रेंड, वेलकम टू पीके मोटिवेशन माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए गाइस, आज हम पढ़ने वाले हैं इतिहास के 20 महत्वपूर्ण प्रश्न, जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रश्न हैं। तो चलिए फ्रेंड, आज हम पढ़ने वाले हैं। तो चलिए बताते हैं इन प्रश्नों को, बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रश्न है। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। अगर इससे पहले आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड, चलते हैं प्रश्नों की ओर। तो ये रहा हमारा आज का पहला प्रश्न। देखिए फ्रेंड, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक कौन था? ऑप्शन ए दंती दुर्ग, ऑप्शन बी अघोम अमोघ वर्ष, ऑप्शन सी है गोविंद तृतीय, ऑप्शन डी है इंद्र तृतीय। तो इसका सही आंसर बताइए क्या होने वाला है। तो इसका राइट आंसर क्या होने वाला है? ऑप्शन नंबर ए दंती दुर्ग। तो फ्रेंड, आप कमेंट में भी करते जाएं, इसके राइट आंसर बताते जाएं, जल्दी से बताते जाना। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड। प्रश्न नंबर दूसरा रहेगा, एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण किस राष्ट्रकूट शासक ने करवाया था? ऑप्शन ए दंती दुर्ग, ऑप्शन बी कृष्ण प्रथम, ऑप्शन सी रहेगा कृष्ण द्वितीय, ऑप्शन डी रहेगा गोविंद तृतीय। तो इसका सही आंसर क्या होने वाला है? ऑप्शन नंबर बी। क्या होने वाला है? ऑप्शन नंबर बी कृष्ण प्रथम। एलोरा के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण किस राष्ट्रकूट शासक ने करवाया था? ऑप्शन नंबर वी। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड। अगला प्रश्न रहेगा अपना प्रश्न नंबर तीसरा, खजुराहो मंदिर किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश, ऑप्शन बी मध्य प्रदेश, ऑप्शन सी आंध्र प्रदेश, ऑप्शन डी रहेगा उत्तराखंड। तो इसका सही आंसर बताइए क्या होने वाला है। तो प्रश्न नंबर तीसरे का क्या होने वाला है? ऑप्शन नंबर वी, यानी कि खजुराहो मंदिर किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन नंबर बी में, मध्य प्रदेश में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी होने वाला है। ठीक है फ्रेंड, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर चौथा रहेगा, प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर स्थित है? ऑप्शन ए राजस्थान में, ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन सी मध्य प्रदेश में, ऑप्शन डी रहेगा महाराष्ट्र में। तो इसका सही आंसर क्या होने वाला है? ऑप्शन नंबर ए। क्या होने वाला है? ऑप्शन नंबर ए राजस्थान में। कौन सा है? राजस्थान में प्रसिद्ध दिलवाड़ा मंदिर स्थित है। किसमें? राजस्थान राज्य में। आगे बढ़ेंगे फ्रेंड। प्रश्न नंबर पाँचवा रहेगा, सोमनाथ के मंदिर पर 1025 ईसा पूर्व में महमूद गजनवी के आक्रमण के समय गुजरात का शासक कौन था? तो देखिए फ्रेंड, इसका राइट आंसर क्या है? पहला नंबर भीमदेव फर्स्ट, और दूसरा ऑप्शन है भीमदेव सेकंड, तीसरा ऑप्शन है मूलराज फर्स्ट, और चौथा ऑप्शन है मूलराज सेकंड। तो इसका सही आंसर बताइए फ्रेंड क्या होने वाला है। तो इसका सही आंसर क्या होने वाला है? ऑप्शन नंबर पहला भीमदेव फर्स्ट। सोमनाथ के मंदिर पर 1025 ईसा पूर्व में महमूद गजनवी के आक्रमण के समय गुजरात का शासक कौन था? भीमदेव फर्स्ट था। आगे बढ़ेंगे फ्रेंड। प्रश्न नंबर छठवां रहेगा, उस शासक का नाम क्या है जिसने विजय स्तंभ का निर्माण कराया था? ऑप्शन ए राणा सांगा, ऑप्शन बी राणा कुंभा, ऑप्शन सी राणा हमीर, ऑप्शन डी रहेगा राणा रतन सिंह। तो इसका सही आंसर क्या होने वाला है? जल्दी से बताइए फ्रेंड कमेंट में। तो इसका सही आंसर क्या होने वाला है? ऑप्शन नंबर बी राणा कुंभा। क्या होने वाला है? ऑप्शन नंबर बी। उस शासक का नाम क्या है जिसने विजय स्तंभ का निर्माण किसने करवाया था? राणा कुंभा ने करवाया था। आगे बढ़ेंगे फ्रेंड। प्रश्न नंबर सातवां रहेगा हमारा, निम्नलिखित में से कौन भारत की प्रथम महिला शासिका थी? ऑप्शन ए रजिया सुल्तान, ऑप्शन बी चांद बीबी, ऑप्शन सी दुर्गावती, ऑप्शन डी रहेगा नूरजहां। तो इसका सही आंसर क्या होने वाला है? ऑप्शन नंबर ए रजिया सुल्तान। आगे बढ़ेंगे फ्रेंड। प्रश्न नंबर आठवां है, दास वंश की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन ए कुतुबुद्दीन ऐबक, ऑप्शन बी रजिया सुल्तान, ऑप्शन सी गयासुद्दीन बलबन, ऑप्शन डी नसीरुद्दीन महमूद। तो इसका सही आंसर क्या होने वाला है? ऑप्शन नंबर ए। क्या होने वाला है? ऑप्शन नंबर ए कुतुबुद्दीन ऐबक। दास वंश की स्थापना किसने की थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी। तो चलिए फ्रेंड, आप आपके जितने सही हैं उसमें कमेंट करके बताएं कितने क्वेश्चन आपने सही किए। इनमें से किसकी मृत्यु चौगान खेलने के दौरान हुई थी? ऑप्शन ए कुतुबुद्दीन ऐबक, ऑप्शन बी फिरोजशाह तुगलक, ऑप्शन सी रहेगा अलाउद्दीन खिलजी, ऑप्शन डी रहेगा इल्तुतमिश। तो इसका सही आंसर क्या होने वाला है? इनमें से किसकी मृत्यु चौगान खेलने के समय हुई थी? किसकी? कुतुबुद्दीन ऐबक की हुई थी। किसकी हुई थी? कुतुबुद्दीन ऐबक। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ेंगे फ्रेंड। प्रश्न नंबर 10वां रहेगा, किसने नौरोजी नामक प्रसिद्ध फारसी त्यौहार की शुरुआत की थी? ऑप्शन ए नसीरुद्दीन महमूद,
ऑप्शन बी गयासुद्दीन बलबन, ऑप्शन सी अलाउद्दीन खिलजी, ऑप्शन डी रहेगा इल्तुतमिश। तो इसका सही आंसर बताइए क्या होने वाला है। तो किसने नौरोजी नामक प्रसिद्ध फारसी त्यौहार की शुरुआत की थी, किसने की थी? ऑप्शन नंबर वी होने वाला है। क्या होने वाला है? गयासुद्दीन। किसने की थी? गयासुद्दीन ने की थी। किसने की थी? गयासुद्दीन ने की थी। आगे बढ़ेंगे फ्रेंड। प्रश्न नंबर 11वां रहेगा, रानी पद्मावती का संबंध किस शहर से है? ऑप्शन ए पुष्कर, ऑप्शन बी जोधपुर, ऑप्शन सी चित्तौड़गढ़, ऑप्शन डी उदयपुर। तो रानी पद्मावती का संबंध किस शहर से है? तो इसका सही आंसर क्या होने वाला है? ऑप्शन नंबर सी, जो कि आपको दिख रहा है, चित्तौड़गढ़। कौन सा? चित्तौड़गढ़। आगे बढ़ेंगे। प्रश्न नंबर 12वां रहेगा, मोरक्को का प्रसिद्ध यात्री यानी कि इब्न बतूता किस काल में भारत आया था? ऑप्शन ए दिल्ली सल्तनत, ऑप्शन बी चंद्रगुप्त मौर्य, ऑप्शन सी ब्रिटिश, ऑप्शन डी मुगल। तो इसका सही आंसर बताइए फ्रेंड क्या होने वाला है। तो इसका सही आंसर क्या होने वाला है? ऑप्शन नंबर ए। क्या होने वाला है? ऑप्शन नंबर ए होने वाला है, दिल्ली सल्तनत। क्या है इसका? दिल्ली सल्तनत। आगे बढ़ेंगे फ्रेंड। प्रश्न नंबर 13वां रहेगा, आगरा शहर का संस्थापक कौन था? ऑप्शन ए फिरोज तुगलक, ऑप्शन बी मोहम्मद बिन तुगलक, ऑप्शन सी अलाउद्दीन खिलजी, ऑप्शन डी सिकंदर लोदी। तो इसका सही आंसर बताइए फ्रेंड क्या होने वाला है। आगरा शहर का संस्थापक कौन था? सिकंदर लोदी था। कौन था? सिकंदर लोदी। तो इसका सही आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ेंगे दोस्त, कमेंट करते जाएं जल्दी से। मुगल काल में दरबारी भाषा थी कौन सी थी, यानी कि मुगल काल में कौन सी दरबारी भाषा थी? ऑप्शन ए अरबी, ऑप्शन बी तुर्की, ऑप्शन सी रहेगा फारसी, ऑप्शन डी रहेगा उर्दू। तो इसका सही आंसर क्या होने वाला है? ऑप्शन नंबर सी। क्या होने वाला है? ऑप्शन नंबर सी फारसी। मुगल काल में दरबारी भाषा कौन सी थी? फारसी थी। आगे बढ़ेंगे फ्रेंड। प्रश्न नंबर 15वां रहेगा, दिल्ली के किस सुल्तान जिसने ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाया था? ऑप्शन ए अलाउद्दीन खिलजी, ऑप्शन बी फिरोज शाह तुगलक ने, ऑप्शन सी मोहम्मद बिन तुगलक, ऑप्शन डी बलबन। तो इसका सही आंसर क्या होने वाला है? ऑप्शन नंबर वी फिरोज शाह तुगलक। इसका राइट आंसर क्या है? फिरोज शाह तुगलक। दिल्ली के किस सुल्तान जिसने ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाया था? तो फिरोज शाह तुगलक ने लगाया था। आगे बढ़ेंगे दोस्त। प्रश्न नंबर 16वां रहेगा, कुतुब मीनार का निर्माण किसने पूरा करवाया था? ऑप्शन ए नासिरुद्दीन मोहम्मद, ऑप्शन बी फिरोज शाह तुगलक, ऑप्शन सी कुतुबुद्दीन ऐबक, ऑप्शन डी मुहिद्दीन मोहम्मद। तो इसका सही आंसर क्या होने वाला है? जल्दी से बताइए फ्रेंड। तो इसका सही आंसर होने क्या वाला है? ऑप्शन नंबर वी। क्या होने वाला है? ऑप्शन नंबर वी फिरोज शाह तुगलक। इसका भी क्या है राइट आंसर? कुतुब मीनार का निर्माण भी किसने करवाया था? तो फिरोज शाह तुगलक ने। और जजिया कर भी किसने लगाया था? फिरोज शाह तुगलक ने ही लगवाया था। ऑप्शन। प्रश्न नंबर 17वां देखेंगे, 2.5 दिन का झोपड़ा कहाँ स्थित है? महत्वपूर्ण प्रश्न। ऑप्शन नंबर आगरा, ऑप्शन बी अजमेर, ऑप्शन सी अहमदाबाद, ऑप्शन डी माउंट आबू। तो इसका सही आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर वी अजमेर। क्या है? 2.5 दिन का झोपड़ा कहाँ स्थित है? ऑप्शन नंबर बी अजमेर में। आगे बढ़ेंगे फ्रेंड। प्रश्न नंबर 18वां रहेगा, सिकंदर लोदी किस उपनाम से अपनी कविताओं की रचना करता था? ऑप्शन ए गुलरुखी, ऑप्शन बी मुवैयान, ऑप्शन सी रवानी, ऑप्शन डी अफरूक। तो इसका सही आंसर क्या होने वाला है? ऑप्शन नंबर ए गुलरुखी। क्या होने वाला है? ऑप्शन नंबर ए गुलरुखी। सिकंदर लोदी किस उपनाम से अपनी कविताओं की रचना करता था? गुलरुखी से। आगे बढ़ेंगे फ्रेंड, अगला प्रश्न देखेंगे। प्रश्न नंबर 19वां रहेगा, तराइन का द्वितीय युद्ध किसके बीच लड़ाया गया था? तो ऑप्शन ए सिकंदर तथा पोरस, ऑप्शन बी जयचंद तथा मोहम्मद गौरी, ऑप्शन सी अकबर तथा हेमू, ऑप्शन डी मोहम्मद गौरी तथा पृथ्वीराज चौहान। तो इसका सही आंसर क्या होने वाला है? जल्दी से बताइए फ्रेंड। तो तराइन का द्वितीय युद्ध किसके बीच लड़ाया गया था? आप सभी को पता है, ऑप्शन नंबर डी होने वाला है इसका, मोहम्मद गौरी तथा पृथ्वीराज चौहान के बीच लड़ा गया था। तराइन का द्वितीय युद्ध किसके बीच? मोहम्मद गौरी तथा पृथ्वीराज चौहान के बीच लड़ा गया था। आगे बढ़ेंगे फ्रेंड। लास्ट प्रश्न रहेगा हमारा ये, महमूद गजनी ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया था? देखिए फ्रेंड, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न। ऑप्शन नंबर ए 7, ऑप्शन बी 5 बार, ऑप्शन सी 17 बार,
ऑप्शन डी 15 बार। तो महमूद गजनी ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया था, मतलब कितनी बार किया? तो ऑप्शन नंबर होने वाला है इसका ऑप्शन नंबर सी 17 बार। महमूद गजनी ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया? ऑप्शन नंबर सी 17। तो चलिए फ्रेंड, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।